કેન્દ્રશાસિત પ્રદેશ દાદરા નગર હવેલીના એડમિનિસ્ટ્રેટરના પ્રયત્નો થકી દેશની અગ્રગણ્ય એવી ગુજરાત નેશનલ લો યુનિવર્સિટીએ સિલવાસામાં પોતાનો કેમ્પસ સ્થાપ્યો છે સિલવાસા કેમ્પસની પ્રથમ બેચના સ્નાતક અભ્યાસક્રમના બે વિદ્યાર્થીઓએ કઠોર પસંદગી પ્રક્રિયામાંથી પસાર થઈને શિષ્યવૃત્તિ મેળવી છે સંઘ પ્રદેશના વિદ્યાર્થીઓ માટે પચીસ ટકા બેઠકો આરક્ષિત હોવાને કારણે દેશની ટોચની યુનિવર્સિટીમાં ભણવાની તક મળે છે तो जीएनएलयू सिलवासानी प्रथम बैच नो प्रतिनिधित्व करता देवी सुप्रजा पावनी सिंह और दिनेश मिश्रा ने अनुकरणीय सिद्धियों भावी पीढ़ीों માટે प्रेरणा बनी रहे ये हमारा पहला बैच है और पहले बैच के दो छात्राओं का पहला अचीवमेंट है जिसको लेकर हम बहुत ही प्राउड है और ये आने वाले जितने भी छात्र हैं उनके लिए एक मोटिवेशन की तरह साबित होगा और हमारे लिए भी एक मोटिवेशन की तरफ ही है ये बहुत दूर-दूर से बच्चे आते हैं इन दो छात्र ये जो दो छात्राएं हैं ये एक आंध्र प्रदेश की हैं और एक उत्तर प्रदेश की हैं और दोनों ही एक अंडर प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड से आती हैं और ये इनके लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट है जनरली एलएम ले करते हुए ही मैंने यूजीसी नेट की परीक्षा पहले प्रयास में पास कर लिया है और इसके लिए मैं जनरली सिलवासा कैंपस के सारे शिक्षकों का सारे स्टाफ का साथ साथ में मेरे पिताजी जो कि किसान हैं, मेरे भाइयों का जो कि अभी भी अभी बेंगलोर में इंजीनियर हैं, भाभी का जिनका बहुत प्रमुख रूप से योगदान रहा है मेरे प्रिपरेशन के दौरान मैं सभी लोगों का धन्यवाद देता हूँ मुझे अभी रिलायंस स्कॉलरशिप प्राप्त हुई है मैंने एक टेस्ट को पास किया था जिससे मुझे रिलायंस स्कॉलरशिप प्राप्त हुई है इससे मुझे काफी अपनी पढ़ाई में मदद मिलेगी मुझे रिलायंस स्कॉलरशिप प्राप्त करने में मेरे फैकल्टी मेंबर्स गुजरात नेशनल यूनिवर्सिटी के काफी मदद मिली जिससे मुझे काफी जिसके लिए मैं काफी धन्यवाद हूँ